My dear students, I welcome you all to another wonderful session on botany. Today we are going to start with this topic, cell, the unit of life, right? So we are going to talk about bacteria, prokaryotic cell, primitive cell we are going to talk about here. In the bacteria, there are two categories. One is gram-positive bacteria, another is gram-negative bacteria. तो ना बच्चों को बड़ा लगता है कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव क्या है, क्या ये चार्ज है कि क्या है, ठीक है? तो पॉजिटिव और नेगेटिव ये चार्ज नहीं होता. व्हाई दिस नेम इज गिवन, सो दैट वी हैव टू फाइंड हियर. नाउ बेसिकली वी कॉल बैक्टीरियाज ग्राम पॉजिटिव एंड ग्राम नेगेटिव ऑन द बेसिस ऑफ दिस टेक्निक ऑफ स्टेनिंग. दिस वॉज फर्स्ट डिस्कवर्ड बाय द साइंटिस्ट क्रिश्चियन ग्राम. क्रिश्चियन ग्राम, दैट्स व्हाई यू कॉल इट एज ग्राम स्टेनिंग टेक्निक. So what you are doing here? You have taken a glass light, fine, and over the glass light you have formed a smear of bacteria. These are the bacteria. And your first step is you are going to stain the bacteria. मतलब उसको रंगना है आपने, color करना है. और उसको color करने के लिए आपने जो dye ली है, that is crystal violet dye. You also call it as gentian violet dye. ना कोई भी बैक्टीरिया हो, मतलब कोई भी बैक्टीरिया हो, चाहे ग्राम पॉजिटिव है और नेगेटिव है, इट इज गोइंग टू एक्वायर ब्लूइश पर्पल कलर. तो तुम्हें दिख रहे हैं ना, नीले नीले रंग के बैक्टीरिया दिखाई दे रहे हैं ना भैया, ये देखिए. सो यू कैन फाइंड ब्लू कलर बैक्टीरिया. Now what are you going to do? You want to fix this stain in the bacteria. आप चाहते हैं कि ये जो stain है ये bacteria के अंदर fix हो जाए. तो क्या करोगे fix करने के लिए? You are going to put a glue. जैसे आप चाहते हैं कि कोई चीज़ stick हो जाए तो क्या करते हो? Glue लगाते हो ना? वैसे ही अगर हम चाहते हैं कि ये जो stain है ये अंदर fix हो जाए, तो here we are going to use a glue. We are going to use a fixant. Now what is the name of the fixant? Name of the fixant is iodine. This is iodine. Iodine is going to fix the stain inside the cell. तो होता क्या है? You write crystal violet with CV. ऐसे लिखते हो आप उसको. So crystal violet joins with iodine. It joins with iodine. So it forms this complex, crystal violet iodine complex. Crystal violet iodine complex, due to formation of this complex, now stain, iodine ne kya kara, crystal violet ko pakad liya, so now the stain has been fixed in the cell. To iska kaam hai fevicol ke majboot jod ki tarah, samajh aa rahi hai baat? Fevicol ke majboot jod ki tarah iska kaam hai, tabhi to aap isko kya bolte ho, iodine ko, fixant. Is it okay? Now I want to decolor the bacteria. मतलब मैं चाहती हूँ कि बैक्टीरिया को अब मैं डी स्टेन कर दूँ, रिमूव कर दूँ स्टेन. तो कैसे स्टेन रिमूव करेंगे? यू आर गोइंग टू गिव द एल्कोहल ट्रीटमेंट. वेन यू विल डू द एल्कोहल ट्रीटमेंट, वट यू विल फाइंड कि कुछ बैक्टीरिया में से तो स्टेन निकल गया. ये देखो सफ़ेद सफ़ेद हो गए ये, और कुछ बैक्टीरिया ने अभी भी स्टेन को पकड़ा हुआ है. Now bacteria which have lost the stain, you call them as gram negative. Gram negative bacteria. और जिन्होंने अभी भी stain को hold करके रखा हुआ है, ये these are gram positive bacteria. You might be thinking, why some bacteria they have lost the stain? Why? What is the reason? Answer to this lies in the cell wall composition. Cell wall composition. Now, in the gram-negative bacteria, what happens? Cell wall is thin. So, if it is thin, so it means it is simple. It is quite simple that stain can easily come out. It can easily come out. ठीक है, एक तो ये रीजन है. दूसरा देखो इन द ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया इन द सेल वॉल,
you have one layer which is made up of lipids. This is how it looks. So this is gram negative bacteria. We can write it like this. This is some part of the cell wall I am showing here, and it is made up of lipids. Now when you are going to pour alcohol here, what will happen? What will happen? Alcohol will dissolve the lipids. अल्कोहल ने तो क्या करना है, लिपिड वाली लेयर को डिसॉल्व कर देना है. या ऐसा भी कह सकते हो कि लिपिड्स जो है वो अल्कोहल के अंदर घुल जाएंगे. अरे भाई, उससे तो सेल वॉल जो है वो तो सेल वॉल का तो कितना कंपोनेंट, बड़ा पार्ट तो वो तो रिमूव ही हो जाएगा. रिमूव हो जाएगा सेल वॉल का कितना बड़ा कंपोनेंट. तो सेल वॉल नहीं है, वो बैरियर नहीं है. तो इट इज क्वाइट सिंपल दैट स्टेन कैन कम आउट. So why gram-negative bacteria, they have lost the same reason lies in the cell wall. One, they have thin cell wall, and second, lipids gets dissolved in the cell wall. Lipid get dissolved in the cell wall. Sorry, lipids get dissolved in the alcohol. Is it fine? Now, see here. Now, this is the last step. Now, I can see that gram-positive bacteria, they are purple in color, but gram-negative bacteria, they are colorless. And now, I want to view them. मैं उनको देखना चाहती हूँ. Colorless है. तो कोई बात नहीं है. दोबारा एक stain use कर लो. क्यों? एक stain दोबारा use कर लेते हैं. So, I am using one more stain. And now that stain is reddish pink in color, reddish pink orange in color. What is that? That is safranin. This one. Safranin. And when you are going to stain with this, this gram positive bacteria, they are going to remain blue in color. But gram negative bacteria, they are going to acquire this reddish color stain. Aise. तो अब आपको क्या पता चल रहा है? जो बैक्टीरिया नीले रंग का है, ब्लू कलर का, दैट इज पॉजिटिव. एंड बैक्टीरिया विच इज पिंक रेड इन कलर, दैट इज ग्राम नेगेटिव. सो इट मींस विद द हेल्प ऑफ दिस टेक्निक यू कैन इजिली से, यू कैन इजिली डिस्टिंग्विश ग्राम नेगेटिव नीले रंग का है, ग्राम नेगेटिव रेड कलर का है, ग्राम पॉजिटिव ब्लू कलर का है. क्लियर है ये सबको? क्लियर हो गया तो थम्स अप दे दो जल्दी जल्दी. मुझे नोट करो, पहले एक तो स्क्रीनशॉट भी ले लो. फाइन, ओके, लेट्स मूव नाउ फर्दर. सो नाउ इट्स अ टाइम टू टॉक अबाउट प्रोकैरियोटिक फ्लैजेला. सो लुक एट दिस फ्लैजेला. दिस इज प्रोकैरियोटिक फ्लैजेला. इन फ्लैजेला यू हैव थ्री रीजन्स. वन इज बेसल बॉडी, which you can see here. This is basal body. You can see that basal body, ये rings की बनी हुई है. देख लो, दिख रहे हैं ना आपको rings दिखाई दे रहे हैं ना? तो कितने rings दिखाई दे रहे हैं आपको? चार rings हैं. ऐसे चार रिंग्स दिखाई दे रहे हैं. सो इट इज मेड अप ऑफ फोर रिंग्स. नाम देने आप इनको, व्हाट आर द नेम्स? दिस इज एल रिंग. लेट मी चेंज द कलर. एल रिंग, पी रिंग, एस रिंग, एम रिंग. These L and P ring, they are present in the cell wall. They are in the cell wall. ये दोनों cell wall में है और ये दोनों plasma membrane में है. So here four rings are there. L, P, S and M. L and P, they are in the cell wall.
and these two are in the plasma membrane. Okay. Now, actually, this is flagella of gram-negative bacteria. Gram-negative bacteria. So, LP ring and SM ring, which all these rings which I am showing you here, they are in the gram-negative bacteria. Now, this structure which you can see here, this is hook. This one. This is the second component. And then you're going to see the longest part of the flagella, this one, this is filament. So, three things are, this basal body, this hook is visible, and this is longest part of the flagella, which you call it as filament. Now guys, there are certain differences between the flagella of gram-positive and gram-negative bacteria. अभी तो मैंने सिर्फ ग्राम नेगेटिव की बात करी थी. ये देखो वो डायग्राम दोबारा आ गया. चार रिंग्स दिखाई दे रहे हैं, एल पी एस एम. व्हाट अबाउट द ग्राम पॉजिटिव? यू डोंट हैव दैट एल एंड पी रिंग, यू हैव ओनली एस एम रिंग. ओके, सो वी कैन सी द डिफरेंसेस, वी कैन राइट द डिफरेंसेस. Now, if we talk about the occurrence, कहाँ पर ज्यादा होता है? देखो चैट बॉक्स पे लिख के बताओ मुझे, कहाँ पर फ्लैजिला ज्यादा होता है? चलो भावना, निलेश, आशी, कहाँ पर होता है ज्यादा फ्लैजिला? पॉजिटिव में कि नेगेटिव में? एनी आइडिया? ग्राम नेगेटिव. सो हियर यू हैव लेस नंबर, लेस अक्रेंस, मोर अक्रेंस. हियर यू हैव ओनली एस एंड एम रिंग. And here you have all LPSM. Okay, guys. Now, देखो flagella की बात होती है, मतलब flagella ना बहुत ही बहुत important है. Flagella मतलब आपको reproduction वाले chapter में, plant kingdom वाले chapter में, सारी जगह flagella बहुत important है. Okay, now we have to see what are the major differences between the prokaryotic and eukaryotic flagella. जो eukaryotic flagella, वैसे तो मैंने आगे जाके पढ़ाना ही है, पर difference mindset पहले होगा, होना चाहिए कि क्या है इन दोनों में. So first is the membrane. In the prokaryotic flagella, membrane is present. Here, absent. Why? क्यों absent क्यों है? Bacteria में membrane absent क्यों है? Because bacteria you don't have membrane bound organelle ना, you don't have, कोई membrane bound organelle नहीं होती है, structure नहीं होता है, ठीक है ना? तो absent है. Protein, this is made up of flagellin protein. Flagella is made up of flagellin, easy to learn, and this is made up of tubulin protein. Then movement, how this prokaryotic flagella moves? Let's say this is prokaryotic flagella. See here. So how it is going to move? It is going to move like this. जैसे पंखा चलता है, जैसे पंखा चलता है. What do you call this movement as? 360 degree per movement है. Okay? So it shows 360 degree movement like this. You call this movement as rotation movement. Eukaryotic flagella will not move like this. वो ऐसे मूव करेगा, जैसे मान लो ये eukaryotic flagella, it will move like this. Like this. ऐसे. ठीक है? So now this movement is not at 360 degree. कितना हो गया ये? 180 degree. 180 degree. So what do you call this movement as? जो ऐसे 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 होगी, flapping movement. Okay, so what do you think? For movement of flagella, energy is required or not? Guys, what do you think? Energy chahiye? Haan, Bhavna?
मूवमेंट ऑफ फ्लैजेला की एनर्जी एटीपी से नहीं आएगी, एनर्जी इज गोइंग टू बी गिवन बाय द हाइड्रोजन आयन ग्रेडियंट. तो मतलब कि ये बात है कि कोई भी ये मत सोचे कि एनर्जी का सोर्स सिर्फ एटीपी होता है. कहने की बात ये है, तो यहाँ पर एनर्जी एटीपी से आएगी और यहाँ पर जो एनर्जी है वो हाइड्रोजन आयन से आएगी. सो फ्रॉम द रेस्पिरेशन, फ्रॉम द फोटोसिंथेसिस इटसेल्फ, आई एम टेलिंग यू दिस दैट नेवर अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ हाइड्रोजन आयन. हाइड्रोजन आयन के अंदर, ग्रेडियंट के अंदर बहुत एनर्जी होती है. इफ यू हैव सीन द प्रीवियस लेक्चर्स ऑफ माइन, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, देन यू कैन रिकॉल दैट, यू कैन रिकॉल दैट नाउ कि हाइड्रोजन आयन ग्रेडियंट एटीपी बनाने के लिए बहुत जरूरी होती है, एनर्जी के लिए बहुत जरूरी होती है. कुछ याद आ रहा है आप लोगों को? क्या भावना, आशी कुछ याद आ रहा है? ओके, भावना इज आस्किंग, आशी इज आस्किंग, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फ्लैजेलिन एंड ट्यूबुलिन? केमिकल कंपोजिशन इज डिफरेंट. ओके, दैट्स द मेजर थिंग. ओके, एंड वी आर नॉट गोइंग टू गो इन टू द डिटेल्स ऑफ द केमिकल कंपोजिशन. ठीक है, आप देखिए, फ्लैजिला हो गई है. अब हमने बात करना है उन ऑर्गेनेल्स की जो प्रोटीन बनाते हैं. नाउ ऑर्गेनेल्स विच फॉर्म प्रोटीन, व्हाट यू कॉल देम एज, दीज आर नोन एज राइबोसोम. तो सबसे पहले साइज लिखना है राइबोसोम्स का. एज गिवन इन द एनसीईआरटी, साइज इज 15 × 20 नैनोमीटर. Okay, then we know they are small in size and these are 70S ribosomes. Now this ribosome consists of two subunits. But कोई भी ribosome हो ना तो उसमें दो subunits होती हैं. One is smaller subunit, you call it as 30S, छोटी है. One is bigger one, you call it as 50S. So two subunits are there. So these are the subunits. What are the components? मतलब किस चीज का बना हुआ है राइबोसोम? किस चीज का बना हुआ है? It is made up of RNA and protein. It is made up of one special RNA. You call it as ribosomal RNA. Ribosomal RNA. इट इज रिटन लाइक दिस, आर आर एन ए, ऐसे लिखना बच्चा, प्लस प्रोटीन्स. तो दो चीजों का, दो चीजें प्रेजेंट है इसके अंदर कंपोजिशन में. पोजिशन, पोजिशन आप देखो, बैक्टीरिया के अंदर कोई मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल तो है ही नहीं है. इनके पास तो एक ही कंपार्टमेंट है, एक ही कमरा है जिसमें सब कुछ होना है. और उस कमरे का नाम क्या है? साइटोप्लाज्म. ओके, सो दीज राइबोसोम्स, दे आर प्रेजेंट इन साइटोप्लाज्म. और अगर आपके सामने एनसीईआरटी खुली हुई है तो आप मुझे बता सकते हैं और कहाँ होते हैं ये? कहाँ होते हैं? एनसीईआरटी खुली हुई है तो आप बता सकते हैं कहाँ होते हैं. ठीक है, बताइए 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 अगर कुछ पता चल रहा है आपको. कितनी बार बोला है कि व्हेनेवर आई एम टीचिंग एनसीईआरटी शुड बी इन फ्रंट ऑफ यू, ताकि उसमें कोई लाइन में कंफ्यूजन आए तो यू कैन आस्क दैट. सो दिस इज सेल, प्रोकैरियोटिक सेल, दिस वन. सो इन द प्रोकैरियोटिक सेल, दिस इज द आउटर मोस्ट कवरिंग, दिस इज द सेल वॉल. ओके, इनर टू द सेल वॉल यू हैव प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो मैं लेबल कर देती हूँ, दिस वन इज सेल वॉल. ओके, एंड दिस वन इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. So sometimes what you see that ribosomes, they are attached to the plasma membrane like this. Aise.
दे आर अटैच्ड टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. चलो आप एनसीईआरटी में उसको अंडरलाइन कर लो, अच्छे हाईलाइट कर दो. दे कैन बी अटैच्ड विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. एंड हाउ दे आर अटैच्ड? दे आर ऑलवेज अटैच्ड विद द स्मॉलर सब यूनिट. ये देखो, ये छोटी वाली से अटैच्ड हो रहे. क्लियर है? आप चलो नेक्स्ट सी. There are structures present in the cytoplasm. What do you call these as? Inclusion bodies. Now, in the bacterial cell, ठीक है, जैसे कोई चीज बनी, फॉर्म हुई, तो वो कहाँ पर जाके स्टोर होगी? अरे कितनी बार तो बता दिया, इनके पास एक ही कमरा है, वो है साइटोप्लाज, जहाँ पे स्टोर होगी. कैसे स्टोर होगी? ऐसे, मतलब एग्रीगेट्स बन जाएंगे, ग्रैन्यूल्स बन जाएंगे, ऐसे लाइक दिस, ऐसे ग्रैन्यूल्स टाइप बन जाएंगे लाइक दिस, ऐसे. तो ये जो स्टोरेज स्ट्रक्चर्स हैं, यू कॉल देम एज इंक्लूजन बॉडीज. तो इनका काम है स्टोर करना चीजों को. अब आप सोच रहे होंगे, डू दे हैव मेम्ब्रेन? नहीं भाई, ये तो बिल्कुल क्लियर ही होना चाहिए ना कि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स नहीं होती. तो पहला पॉइंट नॉन मेम्ब्रेनस, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है. नॉन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर्स विच आर इन्वॉल्व इन स्टोरेज. ओके, दे कैन बी इन्वॉल्व इन स्टोरेज ऑफ ऑर्गेनिक मटीरियल और इनऑर्गेनिक मटीरियल. कुछ भी हो सकता है. मतलब ऑर्गेनिक में देखो, जैसे दे कैन स्टोर फैट. और दिस इज नेम ऑफ दैट स्पेशल फैट, दैट इज पॉली हाइड्रोक्सी ब्यूटाइरेट. इधर देखो, दिस इज दैट स्पेशल फैट. वाई आई एम कॉलिंग इट एज स्पेशल फैट? तो सब कहते गंदा होता है, फैट को स्पेशल कैसे कह रहे हैं? बिकॉज इट इज यूज फॉर मेकिंग बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक. ठीक है, तो थैंक्स गॉड, प्लास्टिक भी ऐसा हो सकता है जो बायोडिग्रेडेबल है. हाँ, मतलब कि पाइलअप नहीं करता जाता है. सो इट इज यूज फॉर मेकिंग बायोडिग्रेडेबल. ठीक है, देन ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स, दे हैव ग्लाइकोजन रिजर्व फूड. साइनोफाइसियन स्टार्च, ही साइनोफाइसियन स्टार्च ग्रैन्यूल्स विच हैव साइनोफाइसियन स्टार्च, यू कॉल देम एज अल्फा ग्रैन्यूल्स, अल्फा. देन वन मोर ग्रैन्यूल्स आर देयर, साइनोफाइसिन. They don't have starch, they have protein. Okay? So, these two, they are specifically present in my favorite bacteria. तो मैंने last class में बताया था मेरा favorite bacteria कौन सा होता है. बग्गा है, ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हो उसको, और साथ में और क्या कहते हो? साइनो बैक्टीरिया कहते हो. Okay? तो ये जो specifically है, ये देखो भाई, ये वाले दोनों ये प्रेजेंट है ब्लू ग्रीन एल्गी में. इसको साइनोबैक्टीरिया कहते हो. ओके, तो बीजीए भी कह सकते हो, बीजीए, दैट आल्सो यू कैन से. देन दे कैन स्टोर इनऑर्गेनिक मटेरियल. इनऑर्गेनिक मटेरियल में दे कैन स्टोर गैस, सो यू कॉल देम एज गैस वैक्यूल. सो व्हाट कुड बी द फंक्शन ऑफ गैस? फ्लोटिंग में हेल्प करेगा बेटा, पानी के ऊपर फ्लोट करने में हेल्प करेगा. तो इसका मतलब दिस इज गोइंग टू बी प्रेजेंट इन द एक्वाटिक फॉर्म्स, एंड वन गुड एग्जाम्पल फॉर दैट इज अगेन बीजीए. Now,
देन इफ दे हैव फॉस्फेट, फॉस्फेट भरा हुआ है तो यू कॉल दीज ग्रैन्यूल्स एज वॉलेटिन ग्रैन्यूल्स, एंड इफ दे हैव सल्फर यू कैन सिंपली कॉल दम एज सल्फर ग्रैन्यूल्स. मतलब सोचो भाई, छोटू सा बैक्टीरिया है, पता नहीं क्या क्या स्टोर कर रहा है, क्या क्या, फैट हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, प्रोटीन हो गया, गैस, सो मैनी केमिकल्स, सो मैनी थिंग्स दे आर बीइंग स्टोर्ड. And what do you call them as? इन सबको क्या कहते हो, क्या कहते हो? इन सबको आप कहते हो inclusion bodies. Hey, you can also call them as storage bodies. So there is one question from Kathyani that what are polysomes? Okay, देखो polysomes क्या है Kathyani. Now this is bacterial cell. This one. Okay, in the bacterial cell, this is ribosome, this one is ribosome. Now sometimes what happens, several ribosomes, they join together, bade sare ribosome jo hote hain ye join kar jate hain, actually they are attached to this thread. And what is this thread? This is messenger RNA. Now, why you call it as messenger RNA? Why you call it as? Because it has message for forming protein. Yes, it has message for forming protein. Okay. So, these ribosomes, they get attached to the messenger RNA. They will read this message. They will read this message. They will use this message for forming proteins. So, let's say these are the proteins. Okay, so this group of ribosome, Kathyani, this group of ribosome, you can call it as polysomes. One more name is there. One more name is there. You can also call them as polyribosomes. Okay. तो ये mRNA है. mRNA का मतलब होता है मैसेंजर RNA. Why you call it as messenger RNA? Because it has message for forming protein. So ribosome इस मैसेज को यूज करेगा और प्रोटीन बनाएगा. And ribosomes, because they are present in group, तो you can call them as polyribosomes. So many are there. Clear है ये सबको? Clear है तो thumbs up दे दो, screenshot लो, चलो चलो. Okay, now that's all about the prokaryotic cell, and now we will talk about the cell which is present in majority of organisms, eukaryotic cell. Humans mein hai, matlab animals mein hai, plants mein hai, fungi mein hai, sab mein yahi to hai. Advanced cell hai ye. Now is cell ke andar sabse pehle kuch terms hai, little bit confusing. पढ़ लेते हैं, एक बार देख लेते हैं. ना इफ यू टॉक अबाउट प्लांट सेल, दिस इज आउटर मोस्ट कवरिंग, दिस वन वन, सो दिस इज सेल वॉल. ओके, ना इफ यू लीव सेल वॉल वट एवर विच इज प्रेजेंट इन साइड, दैट इज प्रोटोप्लास्ट. तो अगर सेल वॉल को छोड़ देंगे तो अंदर जो भी होगा, वॉट एवर कंटेंट विच इज प्रेजेंट, दैट इज प्रोटोप्लास्ट. ओके, नाउ प्रोटोप्लास्ट हैज व्हाट? प्रोटोप्लास्ट हैज दिस मेम्ब्रेन, आई एम लेबलिंग इट. यस, दिस वन. प्रोटोप्लास्ट हैज दिस मेम्ब्रेन. यू नो, डू यू कॉल दिस मेम्ब्रेन एज प्लाज्मा मेम्ब्रेन? प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ओके, एंड वॉट एवर विच इज प्रेजेंट इन साइड इन द मेम्ब्रेन, दैट इज प्रोटोप्लाज्म. दोबारा सुनो, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई और अंदर जो भी प्रेजेंट है वो प्रोटोप्लाज्म है, और इन दोनों को मिलाकर, दोनों को मिलाकर क्या है? प्रोटोप्लास्ट है.
तो प्रोटोप्लास्ट भूलिएगा नहीं, इट इज प्रोटोप्लास्ट प्लस प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ओके, नाउ प्रोटोप्लास्ट में देखो क्या होता है. प्रोटोप्लास्ट में यू हैव न्यूक्लियस, दिस इज अवर, नो नॉट दिस वन, दिस इज वैक्यूल, दिस वन इज न्यूक्लियस. सो प्रोटोप्लास्ट हैज न्यूक्लियस एंड देन रेस्ट ऑफ द ऑर्गेनेल्स, rest of the organelles and the fluid where they are present represent the cytoplasm. Nucleus ho gaya, iske andar nucleus hai plus cytoplasm hai. Cytoplasm mein kya hai? Cytoplasm mein ye jelly hai, ye jelly, isko cytosol kehna hai. Cytosol aur cell organelles hai. तो ये कंफ्यूजन होता है बच्चों को, प्रोटोप्लास्ट क्या है. प्रोटोप्लास्ट हैज टू थिंग्स, प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड प्रोटोप्लास्ट. प्रोटोप्लास्ट में वो न्यूक्लियस है बड़ा सा, और साइटोप्लास्ट, साइटोप्लास्ट में ऑर्गेनलीज है. अब ऑर्गेनली हवा में तो नहीं होगी ना बेटा, तो वो एक जेली लाइक सब्सटेंस में है, उसका नाम क्या है, साइटोसोल है. ओके, समबडी इज आस्किंग What is mRNA? mRNA, निलेश, mRNA जो होता है उसको कहते हैं मैसेंजर RNA. ये कैटेगरी है, और ये mRNA के अंदर मैसेज होता है भाई प्रोटीन बनाने का. आ रही है बात समझ? ओके, इसका स्क्रीनशॉट लो जरा. यस, अब देखो, नाउ यू सी, this is one question. Statement A says that ribosomes are membraneless organelles found in all cells. That's perfect. So from the previous class itself we are discussing this, ribosomes, they don't have membrane. Cytoplasm is the main arena of activities. This is also right. To ye maine last class mein bataya tha ki jahan par sab kuch hone wala hai, arena, area, jagah, yes, where all the activities are occurring, that is cytoplasm. So both the statements are correct. So which is our right answer? It is this one. Now eukaryotic cell, to bhai dekho advanced bhi hai, complex bhi hai, to usko to acche se ab humne dekhna padega bilkul full concentration ke saath. तो यूकैरियोटिक सेल में वी आर स्टार्टिंग विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. प्लाज्मा मेम्ब्रेन हैज थ्री कंपोनेंट्स, लिपिड्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स. नाउ लिपिड्स, मेजर लिपिड्स, मेजर लिपिड्स, मेजर कैटेगरी ऑफ लिपिड्स विच आर प्रेजेंट, दे आर फॉस्फोलिपिड्स. यस, now let's make one phospholipid. In phospholipid you will see something like this, you call this structure as head, then you will find some structures like this, these are tails. ठीक है, अब ये जो head होता है ना, ये water loving होता है. हाँ भाई, पानी को like करता है, पानी को like करता है. So if it's water loving, you can call it as hydrophilic. But the tails, these tails, they don't like water. They are non-polar. So if they are non-polar, so you can call them as hydrophobic. तो ये एक जो typical phospholipid होता है, वो कुछ देखने में ऐसा होता है. ऊपर head होता है, नीचे जो होता है टेल होता है, टेल्स होती है, दो टेल्स हैं. ठीक है, देखो ऐसे भी बना दिए. देखो ये हमारा हेड है, एंड दीज आर द टेल्स. नाउ दिस हेड इज मेड अप ऑफ फॉस्फेट. एंड these tails, they are made up of fatty acids.
नाउ अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन में सिर्फ एक ही थोड़ी है फॉस्फोलिपिड होगा, कितने सारे फॉस्फोलिपिड होंगे देखो, तो ये देखो फॉस्फोलिपिड कितने सारे हैं, ये जैसे एक बनाया है, दिस इज सेकेंड, दे आर अरेंज्ड इन टू रोज और टू लेयर्स, एंड हाउ दे आर अरेंज्ड, कैसे अरेंज कैसे हैं, जो टेल्स है दे आर प्रेजेंट इन द इंटीरियर एंड हेड्स दे आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द आउटसाइड. अरेंजमेंट दिख रहे ना, दो लेयर है, दो लेयर है, टेल्स अंदर है और हेड्स बाहर है, बिकॉज यू कैन फाइंड टू लेयर्स हियर सो यू कैन सिंपली कॉल इट एज बाई लेयर अरेंजमेंट. ओके, इट्स अ बाई लेयर अरेंजमेंट. ना जस्ट नाउ आई हैव टोल्ड यू दैट इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इवन प्रोटीन्स आर ऑल्सो प्रेजेंट. तो क्या यहाँ पे प्रोटीन्स कहाँ होंगे, कहाँ होंगे भाई, बच्चे चैट बॉक्स में लिख के बताएंगे, ऊपर होंगे, नीचे होंगे, अंदर होंगे, कहाँ होंगे, चलो बोलो कहाँ प्रेजेंट होंगे. यस यस, राइट इन द चैट बॉक्स. अंदर, बच्चे कह रहे हैं अंदर होंगे. और कोई ऑप्शन, पेरिफेरी पर होंगे. अरे सब बच्चे सही बोल रहे हो, ऊपर भी होंगे नीचे भी होंगे. देखो प्रोटीन्स दे विल बी प्रेजेंट अबव द लेयर, बिलो द लेयर एंड दे आर ऑल्सो गोइंग टू बी स्कैटर्ड इनसाइड. तो इसका मतलब प्रोटीन्स जो है वो एक जगह नहीं है, दे आर स्कैटर्ड. स्कैटर्ड इसी को क्या कहते हैं, मोजाइक नेचर, इसी को तो मोजाइक कहते हैं ना. तो जो हम मॉडल यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, यस मॉडल विच वी आर गोइंग टू स्टडी हियर टू एक्सप्लेन द स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, नेम ऑफ दैट मॉडल इज फ्लूइड मोजाइक मॉडल. फ्लूइड मोजाइक मॉडल वॉज गिवन बाय दीज टू साइंटिस्ट, सिंगर एंड निकल्सन. तो मोजाइक का मतलब क्लियर हो गया हमारा, कि जो प्रोटीन्स है दे आर प्रेजेंट ऊपर नीचे अंदर, दे आर स्कैटर्ड. ओके नाउ देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसी दिखती है भाई, देखो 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 ऐसी दिख रही है भाई. तो ये आप देख सकते हैं, ये लिपिड्स हैं पीले पीले जो बनाए, येलो वन, ये प्रोटीन्स हैं ऊपर है, अरे अंदर भी है ये तो, ठीक है, और ये देखो नीचे भी है. ओके नाउ प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द आउटर साइड्स, मतलब ऊपर और नीचे, यू कॉल दीज प्रोटीन्स एज पेरिफेरल प्रोटीन. सो दीज आर पेरिफेरल, दीज आर पेरिफेरल प्रोटीन्स, दिस दीज दे आर पेरिफेरल प्रोटीन्स. बट प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट इन साइड, ये दीज बिग बिग वंस, दे आर इंटेग्रल प्रोटीन्स. सो वी कैन से दैट इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन यू हैव दो तरह के प्रोटीन, बाहर वाले जो हैं ये सारे पेरिफेरल, अंदर वाले जो हैं ये इंटेग्रल. अब इनमें से विच प्रोटीन्स, आउट ऑफ दीज विच प्रोटीन्स आर डिफिकल्ट टू बी, विच प्रोटीन्स यू विल फाइंड डिफिकल्टी टू एक्सट्रैक्ट, किसको एक्सट्रैक्ट करना मुश्किल हो जाएगा. आई थिंक दिस वन ना, विच आर अंदर इनसाइड, सो दे कैन बी इजिली एक्सट्रैक्टेड. They are going to be extracted with difficulty. Difficult to extract. Their percentage is 30%. And majority of proteins, you know, they are integral. जो majority है ना वो integral proteins होते हैं, ये अंदर वाले. आप देखो ये जो मैंने अंदर वाले protein बनाए हैं, they may be small even. जैसे ऐसे ऐसे छोटे भी हो सकते हैं. एंड दीज आर द वन विच हैव फॉर्म्ड हियर, दे आर बिग. सो दीज प्रोटीन्स विच आर बिग एंड दे आर मूविंग फ्रॉम द अपर टू द लोअर साइड ऑफ द मेम्ब्रेन, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक. तो ये जो ऊपर से नीचे तक स्पैन कर रहे हैं, व्हाट यू कॉल देम एज, एनी आइडिया, दीज प्रोटीन्स यू कॉल देम एज ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन.
सो द वन विच आर स्पैनिंग फ्रॉम द टॉप टू द बॉटम, ऊपर से नीचे, बच्चों ने आंसर भी दे दिया है, इनको बोलते हैं ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन. एंड दीज ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन समटाइम्स दे हैव पोर इन द सेंटर. कभी कभी ऐसा होता है कि बीच में पोर होता है, ऐसे देखो, ये देखो पोर है, और ये जो पोर है ये क्या करेगा, सामान को लेके जाएगा. इट विल ट्रांसपोर्ट. सो दीज प्रोटीन्स विच हैव पोर एंड विच कैन ट्रांसपोर्ट, व्हाट डू यू कॉल देम एज? चैनल्स यू कॉल देम एज. ओके, सो दीज ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स विच हैव पोर, व्हाट डू यू कॉल देम एज? चैनल्स. बताओ समझ आ गया कि नहीं? चैनल तो बहुत जरूरी है ना भाई. पता नहीं क्या क्या लेके जाना पड़ेगा आपको मेम्ब्रेन के थ्रू. पानी लेके जाना पड़ेगा, आयंस लेके जाना पड़ेगा. ठीक है, तो क्लियर हो गई ये बात सबको? अब देखो, नाउ अगेन आई एम शोइंग यू दैट स्ट्रक्चर. एंड व्हाट आई वुड लाइक टू शो यू हियर, दैट on the outer side you can see these chains. Actually these are sugar chains. So if this is a protein, to the protein there is attachment of sugar. To ye protein hai aur iske sath ye sugar attached hai. To protein ko main likh deti hu 1 aur ye sugar chain ko 2. So 1 is protein. And to this, there is attachment of sugars. What do you call this structure together as? Jab dono cheeze present hai, you call it as glycoprotein. Haan ji, glycoprotein kehna hai dono ko mila ke. Bahut important hai. Okay? Fir dobara dekho jara, ye lipid hai. This, I can mention it as 3 actually. And this is again, this is chain of sugar. I can mention it as 2. Okay. So now lipids are also attached with the sugars. Sirf protein ke saath sugar chains attached nahi hai. They are also attached with the lipids. Okay. So lipids also have association with sugars. So now what do you call this complete structure as? Glycolipid. Okay, तो जब protein के साथ sugar attached हो जाए तो मेरे बच्चे क्या कहेंगे उसको? Glycoprotein. और अगर lipid के साथ हो जाए तो गायब हो गया, lipid के साथ हो जाए तो glycolipid. And most important part is that these glycoproteins and glycolipids, they are only present towards the outer side. अंदर कोई नहीं है, यहाँ कोई sugars नहीं है, सिर्फ बाहर की तरफ है, बाहर की तरफ है. Clear हुआ? सबको clear हुआ? Yes. Lipoprotein. What are lipoproteins? Lipoprotein means when lipids are attached with the protein. Okay, Aryan? Very good. When lipids are attached with the proteins, you call them as lipoprotein. Fine. Now, देखो भाई, अब ये क्वेश्चन देखो, ये एनसीईआरटी का एक डाटा है, उसके ऊपर क्वेश्चन है. What percentage of proteins and lipids are present in the membrane of human RBC? अगर तुम्हें पता है तो बताओ क्या है, क्या ऑप्शन सही है इसमें. Yes, write it in the chat box. Yes, they have 52% protein and 40% lipid. 40%. Now, please don't write like this that 52% protein and 48% lipid. नहीं, ऐसा नहीं होगा.
सिर्फ लिपिड और प्रोटीन्स थोड़ी हैं, और भी तो चीजें हैं जैसे शुगर्स भी है, इवन पानी भी होता है। तो ये भी कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को कि कम कौन है ज्यादा कौन है, भूल जाता है ना। तो ऐसे याद रखो, एल फॉर लिपिड, एल दे आर प्रेजेंट इन लो कंसेंट्रेशन। तो ऐसे याद कर सकते हैं इसको। ओके, आशी ने जवाब दे दिया है, वेरी गुड आशी। एनसीईआरटी में लिखा है, उसको हाइलाइटर से अंडरलाइन कर दीजिए सारे बच्चे। नाउ देखो बेटा, अभी तक मैंने क्या पढ़ाया, मैंने बताया है कि जी जो नेचर होता है ना प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, वो मोजाइक होता है। मोजाइक का क्या मतलब होता है? मोजाइक का मतलब होता है कि जो प्रोटीन्स हैं वो सारी जगह प्रेजेंट है। अब पूरे मॉडल का नाम क्या है? फ्लूइड, मोजाइक, मॉडल। फ्लूइड का क्या मतलब होता है? फ्लूइड का क्या मतलब होता है? फ्लूइड का मतलब है कि ये जो मेम्ब्रेन में जो कंपोनेंट्स हैं, फ्लूइड का मतलब है ये जो मेम्ब्रेन में कंपोनेंट्स हैं ये मूव कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। तो फ्लूइडिटी मीन्स एबिलिटी टू मूव, इट्स एबिलिटी टू मूव। फ्लूइडिटी का मतलब ये होता है। पर अब इतने भी, इतना भी मूव नहीं कर सकते, मतलब मेम्ब्रेन में इतना भी मूवमेंट नहीं है कि जैसे पानी में हो रही है, पानी में हो रही है जैसे। मतलब मेम्ब्रेन इज नॉट एज फ्लूइड एज वाटर, एज इट इज नॉट एज फ्लूइड एज वाटर। मेम्ब्रेन इतनी भी ऐसी नहीं है कि जितना हार्ड जैसे ये बोर्ड है, मतलब ना मेम्ब्रेन पानी की तरह है, ना मेम्ब्रेन हार्ड है, तो ना पानी है ना हार्ड है, इन दोनों के बीच में है, बीच में, मतलब जेली की तरह है, जेली की तरह है। दैट्स व्हाई व्हाट यू कॉल दिस एज क्वासी फ्लूइड नेचर। क्वासी का मतलब होता है सेमी फ्लूइड। समझ आ रही है बात? ना पानी है ना बर्फ की तरह जमी हुई है, दोनों के बीच में है, जेली की तरह है। एंड व्हाट यू कॉल दिस एज, दिस इज नोन एज सेमी फ्लूइड नेचर। तो ये पॉइंट पहले याद रखेंगे। सो लुक एट द लाइंस, कंपोनेंट्स इन द मेम्ब्रेन आर नॉट फिक्स्ड, जमे नहीं हुए हैं। दे कैन अडॉप्ट अमॉर्फस शेप, मींस मेम्ब्रेन कैन अडॉप्ट शेप्स। कंपोनेंट्स ऑफ मेम्ब्रेन कैन मूव, एंड यू कॉल दिस एज फ्लूइडिटी, फ्लूइडिटी। And what you call this nature as semi fluid nature. Okay. तो अब ये सवाल उठता है भाई कि कौन सा कंपोनेंट मूव करेगा भैया? L का मतलब है लिपिड, P का मतलब है प्रोटीन। तो आपने बताना है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन में लिपिड मूव करता है कि प्रोटीन मूव करता है। तो जिन बच्चों ने एनसीईआरटी पढ़ी होगी वो जवाब दे देंगे। जल्दी बताइए, जरा चैट बॉक्स में आंसर लिखिए इसका। चलिए चलिए, कौन मूव करता है? आर्यन, आशी, निलेश, कम ऑन, दोनों मूव करते हैं, ज्यादा प्रोटीन मूव करता है। ओके, दोनों मूव करते हैं ज्यादा, सॉरी दोनों मूव करते हैं ज्यादा लिपिड मूव करता है। दोबारा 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 सुनो, वेरी गुड निलेश, दोनों मूव करते हैं पर ज्यादा लिपिड मूव करता है। ओके, तो देखो कैसे कैसे मूवमेंट्स हो सकती हैं। देखो लिपिड जहां पे प्रेजेंट है ना, देखो जरा ध्यान से, वहीं पर ही घूमता रहता है, ऐसे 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 ऐसे, जैसे मैं यहां पर हूं तो ऐसे घूमती रहूं, घूमती रहूं ऐसे। तो इस मूवमेंट को कहते हैं रोटेशनल, ठीक है? तो ये लिपिड में भी है, प्रोटीन में भी है, मतलब वहीं पे घूमते जाना। फिर लैटरल डिफ्यूजन सेकंड मूवमेंट है। लैटरल में मतलब क्या होता है? लैटरल में होता है कि ये जो लिपिड है वो यहाँ पे भी जा सकता है, इधर मेम्ब्रेन में ऐसे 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 चले जाएगा, ऐसे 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 घूमता जाएगा, घूमता जाएगा, ठीक है ना? तो जैसे मतलब मैं यहाँ से यहाँ पे भी जा रही हूँ, फिर मैं यहाँ से यहाँ पे भी आ रही हूँ, तो ये हो गया लैटरल डिफ्यूजन मूवमेंट। ओके, तो ये लिपिड भी शो करता है, प्रोटीन भी शो करता है,
ओके फिर और देखो, और क्या होगा भाई, ऐसा भी हो सकता है कि ऊपर वाला लिपिड नीचे आ जाए, नीचे वाला ऊपर चले जाए, ऐसे भी हो सकता है। मतलब जैसे मैडम इस फ्लोर से ऊपर वाले फ्लोर में चले जाए, ऊपर वाले फ्लोर से नीचे वाले में आ जाए, ऐसे, राइट, लाइक दिस। ओके, इस मूवमेंट का नाम है फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट, यही क्वेश्चन आएगा, स्टार लगा लो, फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट कहते हैं इसको। ओके बेटा, एंड दिस मूवमेंट इज शोन बाय द लिपिड्स, इट इज शोन बाय द लिपिड्स एंड इट इज नेवर शोन बाय द प्रोटीन्स। प्रोटीन्स में नहीं होती है ये मूवमेंट, तो लिपिड्स में होती है, तो हम इसको स्टार लगा देते हैं, इम्पोर्टेंट है। तीन बार क्वेश्चन आया हुआ है, इट वॉज आस्ड इन ऑल इंडिया पीएमटी थ्राइस थ्राइस, दैट दिस मूवमेंट विच इज शोन बाय द लिपिड्स, दिस फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट इज फास्ट मूवमेंट और स्लो मूवमेंट। चलो जी, फास्ट है भाई, नीचे से ऊपर जाना, ऊपर से नीचे जाना फास्ट है, या भाई यहां से यहां जाना और यहां से वहां जाना फास्ट है, कौन सा फास्ट है? फ्लिप फ्लॉप कैसा है, फास्ट है कि स्लो है? बिल्कुल बिल्कुल सोचो, फ्लिप फ्लॉप फास्ट नहीं है, स्लो मूवमेंट है। पता, जैसे ये एक लिपिड की बात करूं मैं, ये एक लिपिड एक महीने में ये मूवमेंट सिर्फ एक बार शो करेगा, इट्स अ स्लो मूवमेंट, एंड विद इन अ सिंगल मंथ लिपिड इज गोइंग टू शो दिस मूवमेंट वंस ओनली। सो दिस इज रियली इम्पॉर्टेंट, यू कैन राइट हियर दैट दिस इज अ रेयर मूवमेंट। ठीक है ना, बार बार ये बोलते जा रहे हैं कि लिपिड मूव कर रहा है, प्रोटीन मूव कर रहा है, तो सवाल उठता है ये मूवमेंट किस लिए चाहिए? क्यों, मेम्ब्रेन अगर जमी हुई होती आइस की तरह तो काम नहीं कर पाती? हाँ, नहीं कर पाती। देखो, ये मूवमेंट किस लिए चाहिए? फ्लूइडिटी, सेल ग्रोथ के लिए चाहिए, सारा देखो, सारा सेल डिवीजन के लिए चाहिए, सिक्रीशन के लिए चाहिए। सिक्रीशन होता है सामान बाहर जाएगा सेल से, एंडोसाइटोसिस मतलब सेल के अंदर सामान आएगा, और फॉर्मेशन ऑफ इंटर सेलुलर जंक्शंस के लिए चाहिए। ठीक है, अगर मेम्ब्रेन एकदम जमी हुई होती तो बताओ, जैसे ऐसे ये हार्ड होती, क्या उससे सामान जा सकता? सामान अंदर बाहर एंट्री एग्जिट नहीं हो सकता ना बेटा, तो तभी तो बताया ना, तो मेम्ब्रेन पानी की तरह है ना, वो सॉलिड है तो वो जेली की तरह है, तो इसी नेचर को क्या कहते हैं? सेमी फ्लूइड नेचर। सो दैट्स ऑल अबाउट द टुडे सेशन हियर, वी हैव स्टार्टेड विद द यूकैरियोटिक सेल, टुडे वी हैव टॉक्ड अबाउट सम टर्म्स लाइक प्रोटोप्लास्ट प्रोटोप्लास्ट, देन आई हैव टॉक्ड अबाउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल इज फ्लूइड मोजाइक मॉडल गिवन बाय द टू ग्रेट साइंटिस्ट, दैट इज सेंगर एंड निकल्सन। नाउ इन द नेक्स्ट क्लास आई विल बी टॉकिंग अबाउट सेल वॉल, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी बॉडीज एंड अदर ऑर्गनलीज विच आर प्रेजेंट इन द सेल, एंड एट द एंड ऑफ द चैप्टर आई विल बी टेकिंग दैट वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गनली दैट इज न्यूक्लियस, विच यू कॉल इट एज बिग बॉस ऑफ द सेल, बिग बॉस ऑफ द सेल। सो दैट्स ऑल अबाउट द टूडे सेशन, सी यू, बाय बाय एवरीवन।